कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाके सदियों से एक ही सुल्तनत के तौर पर रहे हैं पंद्रह में कश्मीर पर मुगलों के कब्ज़े के बाद और फिर अफगानों के सलत में ये इलाके राजवाड़ों और बाघ गुजार रियासतों में बट गए सिखों के हुकूमत में कमांडर नत्थे शाह की क्यादत में सिख फ़ौज ने अठारह में गिलगित पर कब्ज़ा कर लिया इस माहे पर तफसील से रोशनी डालने से पहले आपसे एक दरख्वात है अगर आपने अभी तक जम्मू कश्मीर इंफो को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में घंटी के बटन पर क्लिक करके आल के ऊपर क्लिक कर दें मजीद मालूम के लिए आप हमारी वेबसाइट जम्मू कश्मीर डॉट इनपो विजिट कर सकते हैं अठारह सौ छियालीस के माहिदा अमृतसर की रोज़ से ईस्ट इंडिया कंपनी ने महाराजा गुलाब सिंह को एक माहदे के तहत दरिया रावी और दरिया सिंध के माबे अलाखाजात का इकतदार आला सौंप दिया इस माहे में द्रायासे के पार गिलगित हुजा नगर और यासिन वगैरह के इलाके शामिल नहीं थे महाराजा गुलाब सिंह और रणबीर सिंह के उद में इन इलाकों को सुल्तनत कश्मीर के जेर इंतजाम लाने के लिए पे दर पर हमले हुए जनता अठारह सौ इक्वंजा में चलास, अठारह सौ तिरसठ में यासन और अठारह सौ छियासठ में दारेल वगैरह को फतेह करके सुल्तनत में शामिल किया गया द्रायासेसन के शुमाल में वहाका इन इलाकों को एक इंतजामी यूनट की शक्ल देकर वजारत गिलगित का नाम दिया गया उन्नीसवीं सदी के वस्त में जब रूस ने तसीब तो संदरना पॉलिसी अख्तियार की तो अंग्रेज़ सरकार को खतरा लहक हुआ कि कहीं जारे रूस रियासत के इस शुमाली दरवाजे के रास्ते हिंदुस्तान तक अपना असर व नफूस कायम न कर लें चनाचा इस खतरे से निपटने के लिए बरतानवी सरकार ने कई तदबीरें अख्तियार की रूस और चीन के साथ मलिका इलाका जात पर कड़ी नगाह रखने के लिए बरतानवी हुकूमत ने अठारह सौ छिहत्तर में और बाद हजार अठारह सौ उन्नावे में यहाँ पर गिलगित पोलिटिकल एजेंसी कायम की कर्नल डेवर इस एजेंसी का पहला पॉलिटिकल एजेंट तैनात हुआ चीन और वस्ती की तरफ रियासत के बढ़ते हुए अकतदी व माशर्ती रिश्तों के तमाम दरवाजे इस एजेंसी के कायम होते ही बंद हो गए अब अंग्रेजी हुकूमत इस खत्े को मुकम्मल तौर पर अपने कंट्रोल में रखने के मंसूबे बनाने लगी प्रताप सिंह अंग्रेजी हुकूमत की इन जारहाना पॉलिसियों से सख्त नाला था वो इन तोफ़संद की राह में रुकावट बना रहा लेकिन उसका जानशीन महाराजा हरी सिंह बलाखिर अंग्रेज़ सरकार के सामने झुकने पर मजबूर हो गया बलाखिर महाराजा हरी सिंह को 1935 में ब्रिटिश सरकार की तरफ से गिलगित को अपने कंट्रोल में लेने का मुतालबा तस्लीम करना पड़ा दरअसल अंग्रेजी सरकार ने रियासत के अंदरूनी मामला में इस हद तक अपना असर व नफूज कायम कर लिया कि सियासी और शहूरी बैदारी के नाम पर अंदरून रियासत पे दरपे पैदा होने वाले वाकयात के नतीजे में अंग्रेजी हुकूमत महाराजा हरी सिंह को अपने सामने झुकाने में कामयाब हुई और भला आखिर महाराजा हरी सिंह को 1935 में ब्रिटिश सरकार की तरफ से गिलगित को अपने कंट्रोल में लेने का मुतालबा तस्लीम करना पड़ा जन्ाचा 26 मार्च 1935 को महाराजा हरी सिंह और बरतानवी रेजिडेंट कश्मीर कर्नल एल ई लांग के माबे ने एक माहिदा तय पाया जिसकी तोसीक़ तीन अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को मुसायरे हिंद ने की इस माहे की रोह से दरिया सिंह के पार गेलगित और उसके मलहिका चौदह हज़ार छः सौ अस्सी मरब अमील पर मुश्तिल इलाके का कंट्रोल और फौजी इंतजाम साठ बरस के लिए बर रास्त बरतानवी हुकूमत हिंद के सपर्द हुए इस माहे की दफा अवल के तहत गवर्नर जनरल किशोर हिंद को अख्तियार है कि इस माहे को इस्तकाम दिए जाने के बाद किसी भी वक्त वजारत सूबा गेलगत रियासत जम्मू कश्मीर के इस हिस्से का मुल्की और फौजी इंतजाम अपने हाथ में ले लें युद्धराय सिंह के पार उस गहने किनारे पर वाहका है इस माहे की दफ़ा दुम के तहत ये इलाके रियासत के हदूद के अंदर शामिल रहेंगे और महाराजा की सलगिरा या दूसरी तकरीबों पर जिनमें महाराजा और डोनर जनरल कि हिंद में एफफाक राय हो जाए तो अफसरान इंतज़ामिया का फर्ज होगा कि उन तकरीबों को करने के लिए महाराजा की ग़ुलामी सर करें और रियासत का झंडा सरकारी सदर मकाम एजेंसी पर हमेशा कायम रहेगा इस माहे की दफ़ा सोम के तहत आम हालत में सरकार बरतानिया की गौर अफवाज या हिंदुस्तानी अफवाज गुजारते सूबा गिलगित के अंदर से नहीं गुजरेंगी जो दरियाए सिंध के दाएं किनारे पर वाक़ा है इस माहे की दफ़ा चार के तहत तमाम मदनियात और वसायल महफूज रहेंगे मगर जब तक यह माहिदा है तब तक मदनियात की तलाश या मदनियात निकालने का काम मौखर किया जाएगा इस माहे की दफ़ा पंजम के तहत यह माह साठ साल के लिए नाफज रहेगा इस नाल के खत्म होने पर माहिदा खुद ब खुद खत्म हो जाएगा ये छब्बीस मार्च उन्नीस सौ पैंतीस में जम्मू के मुकाम पर तय हुआ मजदूरा माहिदे के तहत बरतानी सरकार को अलाका गिलजियत का निजाम संभाले। अभी सिर्फ बारह बरस गुजरे थे कि दूसरी जंग अजीम के नतीजे में ब्रिटिश राज को बरसवीर से अपना बोरिया बिस्तरा समेटना पड़ा तीन जून उन्नीस सौ मंसूबा की बंदी के तहत तय पाया कि बरतानिया अपना कब्ज़ा हिंदुस्तान से ख़त्म कर देगा और वह तमाम माहिदे जो बरतानवी हिंद की शख्सी रियासतों से तय हुए हैं ख़ुद बहुत मनसूख हो जाएंगे चनाचा इसी असूल के तहत माहिदा गिलगित भी मनसूख हो गया और यह तय पाया कि वो तमाम इलाके जो बरतानवी हुकूमत हैं महाराजा से लीज पर लिए थे यकम अगस्त को हुकूमत कश्मीर को वापस कर दिए जाएंगे महाराजा कश्मीर के हुक्म से कश्मीर रामचंद काक ने बारह जुलाई उन्नीस सौ सैतालीस को एक हुक्मनामा जारी किया जिसमें वजारत गिलगित को सूबे का दर्जा देकर ब्रिगेडियर जनरल स्टाफ घनसारा सिंह को इस सूबे का गवर्नर तैनात किया गया तीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को घनसारा सिंह ने गिलगित पहुँच कर चार्ज संभाल लिया उन्नीस सौ पैंतीस में गिलगित के जो इलाके बरतानी हुकूमत को लीज पर दिए गए थे बल आखिर एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अमली तौर पर इन इलाकों पर महाराजा की अमलदारी कायम हो गई एम ए खान अपनी तसनीफ कश्मीर तारीख के आईने में लिखते हैं कि यह एक बड़ी गलतफहमी पाई जाती है कि गिलगित बल्तिस्तान सारा का सारा अंग्रेजों को दिया गया था रियासत का सरहदी सूबा जिसमें गिलगित बल्तिस्तान और लद्दाख शामिल है तिरसठ हजार पाँच सौ चौवन मब्बा मील पर मुश्तमिल है जिसमें से गिल एजेंसी इन इलाक़ों पर मुश्तमल है गिलगित वजारत जिसमें तहसील गिलगित बोंजी का इलाका शामिल है हंजा और नगर की रियासतें चलास का ज़िला पुनहाल यासिन को खजर अशकुमल और गिलगित का एक हज़ार चार सौ अस्सी मरबा मिल इलाका अंग्रेज़ों को पट्टे पर दिया गया इसके लिए उन्नीस सौ इकतालीस की मरदमशुमारी की लिस्ट देखी जा सकती है जबकि इसमें ना लद्दाख शामिल था जिसका रकबा पैंतालीस हज़ार मरबा मिल है और जिसमें बल्तिस्तान और कारगिल शामिल थे एम ए खान मजीद लिखते हैं इस सौदे में सारी गिलगित एजेंसी भी शामिल नहीं जिसका रकबा चौदह हज़ार छः सौ अस्सी मरबा मिल है और इस अस्तौर जिसका रकबा दस हज़ार छः सौ बत्तीस मुरबा मिल है मुमताज़ हाशमी इस बारे में लिखते हैं कि बरतानी हुकूत ने गिलगित के शुमाल और शुमाल मगरब में चलास गोपस यासिनपुमन और दारेल वगैरह के बिल्कुल आखिर में सरहद के साथ साथ फैली हुई पट्टी का सिरप एक हज़ार चार सौ पचासी मुबा मील इलाका साठ साल पट्टे पर उन्नीस सौ पैंतीस में महाराजा से ले लिया इस बारे में शेख अब्दुल्ला लिखते हैं कि इन तीनों अलाकाजात के हुमरान महाराजा कश्मीर के हल्का भगोज थे उसको बाकायदा खराज अदा करते थे इस सदी की चौथी दहाई में महाराजा ने गिलगित अंग्रेज़ों को पट्टे पर दिया जो इस पर इसलिए तलब चाहते थे ताकि बरसिर को सोवियत यूनियन की किसी अमकानी पेशकदमी से बचाए रखें इस वक्त और उन हालात में सूल एडमिनिस्ट्रेशन गिलगित में भी इस तरह महाराजा के हाथ में रही जिस तरह ढंजा और कर्दों में थी कैच खुर्शीद इस बारे में लिखते हैं कि उन्नीस सौ पैंतीस में बस सरहदी मामला और दफाई अखराजात के पेश नज़र गिलगित एजेंसी का इलाका साठ साल के लिए हकमत हिंद को महाराजा कश्मीर की तरफ से पट्टे पर दिया गया इस दौर में अंग्रेज़ रेजिडेंट का तकर्रर अमल में आया ज़ाहिर है कि कुछ अरसे के लिए पट्टे पर देने से अपने इलाके की हकमियत आला से कोई हुकूमत दस्तबरदार नहीं होती मुमताज़ आशमी मजीद तफसी बताते हुए लिखते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक इन इलाकों पर भी जम्मू कश्मीर का झंडा लहराता रहा था इकतदार आला और इंतज़ामिया जम्मू कश्मीर हकूमत के हाथ में थी रियाती हकूमत ने ज़िला सब डिवीजन की सूरत में इस इलाके में इंतज़ाम कर रखा था एजेंसी की सरहदी इलाकों में सियासी इंतज़ाम वजी वजारत गिलगत के सपुर था जो मुल्की इंतज़ाम फौज मालिया वगैरह के मामले में कुल मुख्तार था जलास गोपस यासीन और आशकुमन पोलिटिकल अलका जात थे इनके हकम गवर्नर कहलाते थे जिन्हें रियासी हुकूमत मुकर करती थी और उन्हें उनके सिपाहियों समेत तनख्वाह भी रियाती हुकूमत अदा करती थी कोई खजर के इलाके गोपस की गर्नरी में शामिल थे जबकि दारेलो तांगर में एक असिस्टेंट पोलिटिकल एजेंट काम करता था हमज़ा नगर पुनियाल के जागीरदारान खास बरतानवी मकासद के लिए पोलिटिकल एजेंट के मतहत थे लेकिन इंतजामी और सियासी अमूर में जम्मू कश्मीर की मुकम्मल अमलदारी थी ऊंजा नगर और पुनियाल की जागीरें गिलगित एजेंसी में शामिल थी मगर इंतजामी तकसीम उनकी मख्तल थी उनमें बार महाराजा के गवर्नर मकर्द थे और बाज़ में मकामी राजे ही हकूमत करते थे मगर सब महाराजा के मतहे थे मुमताज़ हाशमी मजीद लिखते हैं ये मीर रियासत जम्मू कश्मीर को सालाना नजराना दिया करते थे मुख्तलफ़ मौरखिन की मुख्तलफ़ राय को देखने के बाद अब इस बात का अंदाज़ा आसानी से लगाया जा सकता है कि अंग्रेज़ों को या तो पूरी गिलगत एजेंसी दी गई जिसका रकबा चौदह हज़ार छः सौ अस्सी मरबा मीर था या तो अंग्रेज़ों को गिलगित एजेंसी का कुछ हिस्सा दिया गया जिसका रकबा चौदह सौ अस्सी मरबा मिल था मौजूदा गिलगित बल्तान जो पाकिस्तान के जेर इंतज़ाम है इसका रकबा सत्ताईस हज़ार मरबा मिल है जिसमें बल्तिस्तान भी शामिल है इस माहे में बल्तिस्तान को लीज पर नहीं दिया गया बल्कि गिलगित एजेंसी का या तो मुख्त सा इलाका लीज़ पर दिया गया या पूरी गिलगित एजेंसी को ही लीज़ पर दिया गया था